जंगल में एक बड़ा हाथी पानी के पास खड़ा है। एक छोटा सा डॉग दौड़ता हुआ आता है और भौंकता है। डॉग बोलता है, हेलो हाथी अंकल। हाथी मुस्कुरा कर बोलता है, अरे छोटे दोस्त, इतना खुश क्यों है? डॉग पूंछ हिलाता है। डॉग उछलकर हाथी की सूंड पकड़ने की कोशिश करता है, फिसल जाता है और नीचे गिर जाता है। डॉग बोलता है, अरे ये तो फिसलन है। हाथी प्यार से अपनी सूंड बढ़ाता है और डॉग को ऊपर बैठा देता है। डॉग खुश होकर भौंकता है। दोनों साथ साथ चलते हैं। डॉग बोलता है, तू बड़ा है पर दिल से भी बड़ा है।